दोस्तों ये देखो एक विंडो एसी हमने ओपन किया हुआ है, इसकी आप हालत चेक करें, इसको फुल ओपन इसका ऑपरेशन हो रहा है। बेसिकली इसके अंदर मोटर कोई और लगी थी, तो हम जो है ना अब कोई और मोटर एडजस्ट कर रहे हैं, तो आपको साथ साथ दिखाते हैं। हमारे अरबाब बैठे हुए हैं, ये हमसे काम करवा रहे हैं। तो ये जो है ना हमारे उस्ताद हैं, उस्ताद नदीम। तो अब हम देखते हैं क्या करते हैं आगे, आपको साथ साथ गाइड करते हैं। ये देखें एक ब्लोअर हमने बैठा दिया अंदर, ये फिटिंग आगे से भी बैठ गई है, देखें बेहतरीन। और ये अब पंखा बैठा रहे हैं, तो जैसे ही पूरा फिट होता है मैं आपको भाइयों को दिखाता हूँ चला के भी। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक ठोकना आपने, ठीक है। ये देखें उस्ताद जी नदीम साहब बना रहे हैं। ये देखो यार सारा हमने पैक कर दिया है, ठीक है। ये देखें मोटर भी लग गई है, फिटिंग भी हो गई है, कवर भी लग गए हैं सब, ठीक है। लास्ट कवर ये हम बंद कर रहे हैं, अब इसको चलाएंगे। ये देखें यार हमने ओके कर दिया इसको।